शालोम प्रियो, आज का हमारा प्रार्थना का विषय है वायरल फीवर, सर्दी खांसी से छुटकारे के लिए प्रार्थना। तो आइए हम प्रार्थना करने से पहले हम एक वचन को देखेंगे जो पाया जाता है निर्गमन 15 उसका 26 पद में लिखा हुआ है, यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा का वचन तन मन से सुने और जो उसकी दृष्टि में ठीक है वही करे और उसकी आज्ञाओं पर कान लगाए और उसकी सब विधियों को माने, तो जितने रोग मैंने मिस्रियों पर भेजा है उनमें से एक भी तुझ पर ना भेजूंगा, क्योंकि मैं तुम्हारा चंगा करने वाला यहोवा हूँ। मेरे प्रियो, यहाँ वचन में जैसे वादा परमेश्वर ने किया है, यदि हम उसके वचन के अनुसार चलते हैं तो परमेश्वर हमें चंगा करने के लिए सामर्थ्य रखता है। वो हमारा चंगा करने वाला यहोवा राफा है। ये विश्वास करिए, आपके जीवन में चाहे कैसी भी बीमारी हो, अगर आप विश्वास करते हैं, प्रभु की आज्ञा के अनुसार चलते हैं, तो निश्चय प्रभु आपके बीच में से रोग दूर करेगा। आइए हम आपके लिए प्रार्थना करें। जिस किसी को भी वायरल फीवर, सर्दी जुकाम से पीड़ित है, इस प्रार्थना को सुनने के द्वारा आप भी प्रार्थना करें साथ में और विश्वास करें प्रभु आपको चंगाई देगा। धन्यवाद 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 स्वर्गीय प्रेमी पिता परमेश्वर, हम आपका वेदी के सम्मुख आते हैं प्रभु, चंगा करने वाला यहोवा राफा। आपका वचन में जैसे लिखा है पिता परमेश्वर, वैसे ही प्रभु आप हमारा चंगा करने वाला यहोवा राफा है प्रभु जी। हे पवित्र आत्मा, इस समय सुबह के समय हम प्रार्थना करते हैं प्रभु यीशु, अपना बलवंत हाथ बढ़ाइए। इस प्रार्थना को सुनने वाला जो कोई भी वायरल फीवर से पीड़ित है, सर्दी जुकाम से, प्रभु जी यीशु मसीह नासरी के नाम से इसी वक्त प्रभु चंगा हो जाए, प्रभु यीशु के नाम से चंगा हो जाए प्रभु। हालेलुया, थैंक यू जीसस। पिता परमेश्वर यीशु के नाम से सारा बुखार, सर्दी जुकाम का कीटाणु नष्ट हो उनके जीवन में से कमांड करते प्रभु, दूर करते यीशु के नाम में। और आपके दास दासी, आपके बच्चे, आपके प्रभु जो कोई भी इस प्रार्थना को सुनता है, यीशु के नाम से वह चंगा हो जाए प्रभु। इस प्रार्थना को रिसीव करे और चंगे हो जाए यीशु के नाम में, क्योंकि प्रभु आपने वो सामर्थ्य है। बीमारों के लिए प्रार्थना करो, चंगे हो जाएंगे यीशु के नाम से प्रभु जी। सारे लोग प्रभु वायरल फीवर से और प्रभु सर्दी जुकाम से यीशु के नाम से छुटकारा पाने पाए। जो कोई भी दवा खाते हैं प्रभु, दवा उनके जीवन में सामर्थ्य का कार्य करे और चंगे हो जाए प्रभु यीशु। आपने चंगाई दिया है, छुटकारा दिया है प्रभु जी, हम धन्यवाद करते हैं प्रभु। सर्दी जुकाम खांसी से लोग छुटकारा पाए यीशु के नाम में पिता परमेश्वर। सारा शारीरिक दर्द से भी छुटकारा पाने पाए यीशु के नाम में प्रभु। आपने चंगाई दिया है, धन्यवाद करते धन्यवाद करते धन्यवाद करते यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन। थैंक यू प्रभु, आप लोग को आशीष दे। इस वचन के द्वारा, इस प्रार्थना के द्वारा प्रभु आपको चंगाई दे और इस वीडियो को जितना हो सके आप शेयर करें।